दोस्तों यहाँ पर हम लेकर आए हैं बहुत ही खूबसूरत बिल्ड, वाइट में बहुत ही पावरफुल। तो आप देख सकते हैं क्या खूबसूरत लुक इसका आ रहा है। बहुत ही बढ़िया पीसी बनाया है, पावरफुल है, AMD का लेटेस्ट जेन का है, DDR5 है। तो बात करते हैं इसके स्पेक्स की, तो यहाँ पर हमने लगाया हुआ है AMD का Ryzen 7 7800X 3D मास्टर लिक्विड 360 ml कूलर मास्टर का व्हाइट कलर का कूलर और MSI Mac B650 Tomahawk वाईफाई बोर्ड है। सैमसंग की तरफ से 980 Pro 1TB का SSD है। टीफोर्स की तरफ से 8GB वाला डेल्टा DDR5 5200 MHz वाला रैम है। 4070 सुपर वाइट स्लिम बहुत ही जबरदस्त ग्राफिक कार्ड है और फुल्ली मॉड्यूलर MSI का A750GL गोल्ड पावर सप्लाई है, मॉड्यूलर है। और एंटी स्पोर्ट का क्रिस्टल व्हाइट ये जो कैबिनेट है ये यहाँ पर लगाया गया है। तो बहुत ही खूबसूरत ये पीसी बनकर रेडी हुआ है। तो इस तरीके का पीसी अगर आपको चाहिए तो स्क्रीन पे जो नंबर दिया हुआ है उस पर आप कॉन्टैक्ट करके मेरे प्लेस में आ सकते हैं।